أصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم. عزیزان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حج کے موضوع پہ میں نے گزشتہ جمعہ کچھ بنیادی باتیں عرض کی تھیں. عزیزان گرامی، زندگی میں ایک آدھ موقع ہی ملتا ہے کہ انسان اللہ کے گھر تک پہنچے اور اس کے دروازے میں بیٹھ کے دعا مانگے. اس موقع کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور اس کی تیاری بہت پہلے سے کرنی چاہیے. مجھے کچھ لوگ وہاں نظر آئے جو بیت اللہ میں پہنچ گئے، مسجد حرام میں پہنچ گئے، اور پھر وہاں جا کے مجھ سے پوچھتے ہیں جی احرام کہاں سے باندھنا تھا. میقات گزر آئے، میقات پہ احرام نہیں باندھا، اور بیت اللہ میں آ کے وہ پوچھتے ہیں کہ جی احرام کہاں باندھیں. اب یہ حج برباد کرنے والی باتیں. اسی طرح سے میں نے بعض لوگوں کو عرفات کے میدان میں مغرب کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. ان کو میں نے روکا کہ نماز مت پڑھو، تو جھگڑ پڑے کہ نماز سے روکتے ہو. تو لوگوں کو مسائل کا علم نہیں ہوتا اور اس کی وجہ سے وہ حج بھی خراب کرتے ہیں، دوسروں سے بھی جھگڑتے ہیں، دوسروں کا بھی حج خراب کرتے ہیں. حج کے مسائل کا، فضائل کا، حج کے فلسفے کا، حج کے مقصد کا حج پہ جانے سے 6 مہینے پہلے مطالعہ شروع کر دینا چاہیے، اور ایک کتاب پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، بہت سی کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہیے. عزیزان گرامی، حج کی 3 قسمیں ہیں، وہ بھی سمجھ لیں، اس لیے کہ لوگ اس موضوع پہ بھی وہاں جا کے بہت ہی کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں. بعض حج ایسے ہیں جن میں کہ بحیثیت حاجی کے قربانی واجب نہیں ہوتے، اور یہ حج افراد کہلاتا. حج مفرد وہاں کے لوگ کر سکتے ہیں، یہاں کے لوگوں کے لیے مشکل ہے. یہاں سے تو وہی حج مفرد کر سکتا ہے جو آخری دن یا آخری دنوں میں پہنچے، عمرہ نہ کرے، سیدھا حج کا احرام باندھے اور اسی حج کے احرام سے ہی وہ حج کرے. عمرہ کرے گا تو وہ حج افراد نہیں رہے گا، وہ حج تمتو بن جائے گا یا حج قران بن جائے. حج تمتو کیا ہے؟ حج تمتو یہ ہے کہ آپ یہاں سے گئے، آپ نے عمرہ کیا، عمرے کا احرام آپ نے اتار دیا، اور جب حج کا وقت آیا آپ نے حج کی نیت سے احرام باندھ لیا. اس کو حج تمتو کہتے ہیں. حج قران یہ ہے کہ آپ نے احرام باندھا عمرے کا اور حج کا، ایک ہی احرام، اور عمرہ کرنے کے بعد آپ نے احرام نہیں اتارا، احرام سے باہر نہیں آئے، بلکہ اسی احرام سے آپ نے حج بھی ادا کیا. اس کو حج قران کہتے ہیں.
ये भी यहां के लोगों के लिए बहुत मुश्किल है, इसलिए कि अगर हज के अय्याम में चले जाएं फिर तो मुमकिन है, और अगर हज से आप 20-25 दिन पहले चले गए तो फिर एहराम में ही रहना पड़ेगा आपको, वो मुश्किल काम है। एहराम की पाबंदियां खासी मुश्किल होती। तो आम तौर पे हज तमत्तो किया जाता है। हज तमत्तो में यह है कि आप यहां से गए, आपने उमरा किया और उमरा की एहराम से फारिग हो गए, आम कपड़े आपने पहन लिए, और जब हज के अय्याम आए आपने फिर से हज का एहराम बांधा। अजीजाने ग्रामी, मैं एक नसीहत आप लोगों को करता हूं, और वो ये है कि उमरा का हज का एहराम यहीं से बांध कर जाएं। एक है एहराम का बांध लेना, एक है एहराम की नीयत करना। एहराम की नीयत यहां से ना करें, पाबंदियां अपने आप पे ना लगवाएं, एहराम बांध लें। जब आपको पता चले कि आप बैतुल्ला शरीफ के करीब पहुंचने वाले हैं, मीकात करीब आ रही है, जहाज पे इसका ऐलान भी कर देते हैं, या रियाज से आप गुजर चुके हों, ताइफ के करीब पहुंचने वाले हों, तो उस वक्त आप एहराम की नियत कर सकते हैं। और जब आपने एहराम की नियत कर ली तो आप एहराम में दाखिल हो गए। एहराम बांधने से इंसान एहराम में दाखिल नहीं होता, एहराम की नियत करने से और हज या उमरा की नियत करने से इंसान एहराम में दाखिल हो जाता है, और उसके बाद एहराम की सारी पाबंदियां उस पे लागू हो जाती। मैंने देखा है कि बाज लोग जद्दा में जाके एहराम बांधते हैं, बाज शक्लों में ये जायज है। अगर किसी शख्स को जद्दा में जाके रहना हो, वो जद्दा का मुकीम हो, जद्दा में उसके रिश्तेदार हो और वहां उसको चंद दिन रहना हो पहले जद्दा में, तो जब जा रहा है तो जद्दा की नीयत से जा रहा है, और हज जो एहराम जब बांधेगा तो जद्दा से बांधेगा। लेकिन ये सब तावील की बातें हैं दोस्तों, बेहतर यह कि एहराम यहीं से बांध लें ताकि जहाज के अंदर तरद्दुद न करना पड़े, और जब आप मीकात के करीब पहुंचे तो आप लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हमदा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, ये पढ़ते हुए आप एहराम में दाखिल हो जाए। अजीजाने ग्रामी, वहां जाते ही सबसे पहला अमल जो करना पड़ता है वो तवाफ कुदूम है, ये सुन्नत है। तवाफ कुदूम आमतौर पर 7 जिलहज को या 8 जिलहज को कर लिया जाता है। तवाफ कुदूम के बाद मीना की तैयारी की जाती है, और मीना चले जाते हैं। मीना में यौम तरवीह जिसे हम कहते हैं, ये 8 जिलहज सुबह ही सुबह चले जाना चाहिए, और ये हुजूर की सुन्नत है कि वहां जुहर, असर, मगरिब, ईशा, फजर 5 नमाजें मीना में पढ़नी चाहिए। सुबह की नमाज वहां से पढ़ते ही अराफात की तरफ रवाना हो जाना चाहिए, और कोशिश ये हो कि दोपहर से पहले पहले मैदान अरफा में आप पहुंच जाएं। दोपहर के बाद से लेके मगरिब तक ये अरफा में कयाम का वक्त है, और हज का असल वक्त यही है, इसलिए कि हज के 3 बुनियादी अरकान हैं, एक एहराम, एक कयाम अरफा
और दूसरा तवाफ ज़ियारत। इन तीन बातों में से अगर कोई एक चीज रह गई तो हज नहीं हुआ, एहराम नहीं बांधा हज नहीं हुआ, अरफा में क्याम नहीं किया हज नहीं हुआ, तवाफ ज़ियारत किसी वजह से नहीं कर सके हज रह गया। ये तीन बुनियादी अरकान हैं हज के, तो ये दूसरा रुकन है और सबसे अहम रुकन है क्याम अरफा। अजीजान ग्रामी, क्याम अरफा में जाते ही लोग झगड़ा शुरू कर देते हैं, बहस शुरू कर देते हैं कि जी जोहर और असर यहां पढ़ें या वो मस्जिद नमेरा में जाके पढ़ें, जोहर अकेले पढ़ें या जोहर असर मिला के पढ़ें। और इसमें मैंने लोगों को बहुत बदमजगी करते हुए देखा है, ये जायज नहीं है। ये सब कुछ यहां से पहले से तय करके जाएं कि आपको जोहर और असर इकट्ठी पढ़नी है या अलग अलग पढ़नी है। अगर आपको कोई बहस करनी है तो यहां कर लीजिए किसी से, आपको कोई तहकीक फरमानी है तो यहां कर लीजिए, वहां इसका मौका नहीं होगा। और वहां किसी से उलझना, बहस करना, जिदाल करना ये जायज नहीं होगा, ये जायज नहीं है। ये सब कुछ यहां से पहले से तय करके जाएं कि आपको जोहर और असर इकट्ठी पढ़नी है या अलग अलग पढ़नी। अगर आपको कोई बहस करनी है तो यहां कर लीजिए किसी से, आपको कोई तहकीक फरमानी है तो यहां कर लीजिए, वहां इसका मौका नहीं होगा। और वहां किसी से उलझना, बहस करना, जिदाल करना ये जायज नहीं होगा। अहनाफ के मसलक के एतबार से आम तौर पे लोगों की राय यह होती है कि जुहर अलहदा पढ़ ली जाए, असर अलहदा पढ़ ली जाए। अगर लोग ये तय कर लेते हैं, झगड़ा नहीं करना चाहिए, उनके साथ पढ़ लेना चाहिए। अगर वहां जिस कैंप में है, अगर लोगों की मजमूई राय ये बनती है कि जोहर और असर मिला के पढ़ लेते हैं तो मिला के पढ़ लेना चाहिए, झगड़ा नहीं करना चाहिए, दोनों तरह से जायज है। जिन लोगों ने उस तरह से कहा है उनके पास भी दलाइल हैं, जिन लोगों ने इस तरह से कहा है उनके पास भी दलाइल हैं, मगर झगड़ा करने के लिए मुझे कोई दलील नहीं मिली। इसलिए झगड़ा बिल्कुल नाजायज, बहस मुबाहसा मुनाजरा बिल्कुल नाजायज, और जिस तरह से बात वहां तय पाए कर ले। एक बात वकूफ अरफा में वाज नसीहत तबलीग का भी कोई मौका नहीं। वहां आप हॉटलाइन पे होते हैं, वो एक ऐसी जगह है जहां पे कि सीधे सीधे अल्लाह ताला के साथ आप गुफ्तगू पे होते हैं, लाइन मिली हुई होती है, इसलिए इधर उधर किसी और के साथ गुफ्तगू फरमाना, वाज व नसीहत फरमाना, तकरीरें करना, ये सब बातें वहां बंद, और सीधा मामला अल्लाह के साथ करें और अल्लाह के साथ अपना मामला सीधा करें, और उस पर बैठ के या अल्लाह के साथ सरगोशी करें, मुनाजात करें या कुछ गौर व खौज करें, मामला सीधा उसी के साथ कर लें। ये चंद घड़ियां जो हैं जोहर के बाद मगरिब तक ये अल्लाह के लिए मखसूस करते। और एक नसीहत मैं आपको और भी करता हूं, हज के दिन में खाना पीना कम कर दें। मैंने देखा है उस दिन लोग ज्यादा वक्त गुसलखाने में गुजारते हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, और वो मुश्किल काम होता है, वहां पे लाइनें लगी हुई होती, बार बार वुजू करना पड़ता है फिर, और एक वुजू करने का मतलब पौन घंटा एक घंटा यूं निकल गया।
इसलिए उस दिन कम से कम अपने मैदे पर रहम फरमा लें और मैदे को खाली रखें। हां, शाम को बेशक दादे शौक दें, मगरिब के बाद से जो चाहें कर लें, लेकिन मैदान अरफा में अपने मैदे पर रहम फरमाएं और उस लाइन में लगने की कोशिश न करें जो मुस्तकिल लगी हुई होती है वहां पे, इसलिए कि वहां पे कोई रेगुलर बाथरूम्स तो होते नहीं है। नतीजा ये होता है कि वो बार बार आने जाने से वक्त जाया हो जाता है। और मैंने उस दिन ये भी देखा है कि बाज लोग वहां पे भी महफिलें सजाने के मूड में होते हैं, जलसे के मूड में होते हैं, तकरीर फरमा रहे हैं, नात खानी फरमा रहे हैं, मजलिस जिक्र फरमा रहे हैं, भाई इसका कोई मौका नहीं। वहां तो वन टू वन मामला होता है, जिसकी समझ में यह बात नहीं आई उसने अपना हज खराब कर लिया। मैं जब हज करने जा रहा था तो मुझे एक साहब ने बताया और ठीक बताया, उसने कहा ये जिंदगी के जो अढ़ाई तीन घंटे तुम्हारे गुजरेंगे ये तुम्हारी पूरी जिंदगी का नचोड़ होगा, ये तुम्हारी पूरी जिंदगी का हासिल होगा और तुम्हें खुद महसूस होगा कि उस वक्त अल्लाह की तरफ से इतनी भरपूर रहमत हो रही होगी, इतना भरपूर फैजान होगा कि खुद दुआ मांगने को भी जी चाहता है। और बहुत सी दुआएं ऐसी होती हैं जो इंसान के दिमाग में नहीं होती, वो खुद मंगवा लेता है, जो चीजें वो देना चाहता है वो मुंह से वहां मंगवा लेता है कि ये भी मांग लो, ये चाहे मांग लो। तो वहां पे दुआ की कसरत करें और खूब दुआ मांगें। और उसके लिए बेहतर ये है कि यहां दुआओं की जो किताबें हैं, मसनून दुआएं हैं, उनको पहले से याद करके जाएं, हुजूर की दुआएं, और खास तौर पे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की दुआ जो आपने मैदान अरफात में मांगी, बहुत अच्छी दुआ है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ जो आपने अरफात में मांगी, हुजूर की वो दुआ जो आपने मैदान ताइफ में मांगी, ये बहुत जोरदार दुआएं हैं। और हां, एहयाए उलूमुद्दीन एक किताब है इमाम गजाली की, उसमें हज का बाब पढ़ लें और इमाम साहब की जो दुआ है मैदान अरफात में, यूं लगता है कि वो शख्स तो यूं आस्तीनें चढ़ा के अल्लाह के साथ बहस करने पे उतर आया। मैंने उसमें ये जुमला भी पढ़ा दुआ में कि ए अल्लाह, एक काफिर जिसकी उम्र 80 साल है, 85 साल है, 90 साल है, वो आज मुसलमान हो जाए, कलिमा तैयबा पढ़ ले, तो उसके तो तू सारे गुनाह बख्श देगा। और हम 85 साल से जो मुसलमान बैठे हुए हैं, हम तौबा कर रहे हैं, हमें तो ये सहूलत देने को तैयार नहीं है, ये कहां का इंसाफ है? यस, उसने जो तू काफिरों को देता है ना, वो हमें दे दे। काफिर आज यूं कहे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तू उसकी जिंदगी के सारे गुनाहों को माफ कर देता है। देखिए कितना खूबसूरत वाकया है। एक शख्स ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आके कबीले के साथ आया, उसने हुजूर के हाथ पे बैत की, इस्लाम कबूल किया। आपने जब उसका हाथ अपने हाथ में लिया तो उसको देखा तो आपने फरमाया पहले कहीं मुलाकात हुई है? उसने कहा हाँ या रसूल अल्लाह, मुलाकात तो हुई है, अभी बताता हूं कि वो क्या मेरी बदनसीबी की मुलाकात थी। इस्लाम कबूल कर लिया। उसने कहा या रसूल अल्लाह, मैं फलां दिन मीना में आप दीन की दावत दे रहे थे, मैंने आपके साथ बहुत बदजुबानी की थी,
मैंने आपके साथ बहुत बद बहुत इंतहाई बदसलूकी की थी और आप मुझे देखते रहे और आपने मुझे कुछ भी नहीं कहा। मुझे वो दिन भी याद है और अब ये घड़ियां भी याद हैं और अब मेरी समझ में नहीं आता है मैं क्या करूं। आप मेरे लिए दुआ फरमा दें, अल्लाह ताला मुझे उस दिन की गुस्ताखी और बेअदबी माफ फरमा दे। हुजूर ने फरमाया वो माफ हो चुकी, इसलिए कि इस्लाम में आते ही सब कुछ माफ हो जाता है। दीन कबूल करते ही दीन से पहले की सारी गुमराहियां, सारे गुनाह, सगीरा कबीरा जितने भी हैं सब माफ हो जाते हैं। तो इमाम गजाली कहते हैं कि तू काफिरों के साथ तो यह नरमी बरत रहा है कि वो बड़े से बड़े गुनाह जो वो कर चुके 80 साल 85 90 साल वो तो एक कलिमा पढ़ने से माफ हो जाते हैं, और हम हमारे लिए क्या है जी, हमें वही कुछ दे दें जो तू काफिरों को देता है। तो वो बहुत जोरदार दुआ है इमाम गजाली की, वो जरूर पढ़ के जाएं, बल्कि उसका कुछ हिस्सा याद करके जाएं। मुझे लगता है कि उस दुआ से अल्लाह की रहमत जोश में आ जाती होगी। वो अल्लाह के साथ बहुत उस शख्स ने बहुत मुबाहसा किया है, बहुत मुजादला किया है उसने अल्लाह के साथ। तो अजीजा ने गरामी ये चंद लम्हे जो हैं ये जिंदगी का खुलासा है। जिंदगी का खुलासा वही एक लम्हा शौक जो तेरी याद में ऐ जाने जहां गुजरा है, इसको जिंदगी का खुलासा बना लें। और बाज दफे ऐसा भी होता है कि आप लंबे चौड़े जिक्र अजकार नहीं कर सकते, कोई चीज ऐन मौके पे वहां पे नाजिल हो जाती है, फिट हो जाती है। अल्लाह का करम हुआ, गालिबन पिछले हज में ही एक शेर ने वहां खूब बहार दिखाई, पता नहीं किसका शेर है लेकिन वहां पे वारिद हो गया कि तेरी महफिल में है एक नंगे मोहब्बत तेरा, तेरी महफिल में है एक नंगे मोहब्बत तेरा, देखना हो कि पशेमान न जाने पाए। तो बाज दफे कोई बात फिट हो जाती है उससे भी फायदा होता। अजीजाने गरामी, अरफा से रवानगी सिर्फ मगरिब के बाद हो सकती है, मगरिब से पहले रवानगी अरफा से जायज नहीं है, और वो आपको निकलने भी नहीं देंगे, वहां सिपाही खड़े हुए होते। मैदान अरफा में आप मगरिब की नमाज नहीं पढ़ेंगे, कजा होती है तो हो जाए, जिसकी नमाज पढ़ते हैं उसने नमाज पढ़ने से रोक दिया। अब वहां पे उस दिन इबादत क्या हुई, इबादत नमाज पढ़ना न हुई, इबादत नमाज छोड़ना हो गई। असल इबादत तो उसकी इताअत है नहीं, उसने कहा नमाज पढ़ो, पढ़ लेते, उसने कहा छोड़ दो, छोड़ देते। तो उस दिन इबादत यह है कि नमाज ना पढ़ी जाए, आप मुजदलिफा रवाना हो जाएंगे मगरिब के बाद, आप आधी रात को पहुंचे, मगरिब की अजान आप देंगे, एक ही अजान से मगरिब और ईशा दोनों की नमाजें आप पढ़ेंगे, इकामत अलग अलग होगी, अजान एक होगी, मगरिब की भी जमात करेंगे, ईशा की भी जमात करेंगे, दोनों नमाजें मिला के आप पढ़ेंगे। मुजदलिफा इस रात कयाम करेंगे, कोशिश करेंगे कि इबादत हो। कयाम का वक्त सुबह की नमाज के बाद है, मुजदलिफा में सुबह की नमाज के बाद चंद सातें वहां खड़े होके अल्लाह के हुजूर दुआ मांगे, यह वाजिब है। कयाम मुजदलिफा, मुजदलिफा से वापस मीना में आना है। और अजीजाने गरामी बहुत अहम नसीहत आपको करने लगा हूं जो किसी किताब में लिखी हुई नहीं है, उसको गौर से सुन लें। सुनने के बावजूद इसमें कोताही करते हैं और कोई ना कोई हड्डी तुड़वा लेते हैं।
वो हजरात जिनके साथ फैमिलीज हैं, खवातीन हैं, बच्चे हैं, उनके लिए अफजल ये है कि वो कंकरियां मारने के लिए दिन के वक्त ना जाएं, वो मगरिब के बाद जाएं, आधी रात के वक्त जाएं। पहले दिन कंकरी मारने का वक्त तुलुए आफ्ताब के बाद से शुरू होता है और लोगों को गलतफहमी है, वो समझते हैं कि मगरिब के वक्त खत्म हो गया। ऐसा नहीं है दोस्तों, बात को गौर से सुन लें। बहुत हादसे हो रहे हैं वहां पे इस लाइल्मी की वजह से कि कंकरी मारने का वक्त शाम को खत्म हो जाएगा। भाई शाम को किसी का वक्त खत्म नहीं होता है, सिर्फ इतनी सी बात है कि मर्दों के लिए, सेहतमंद लोगों के लिए, मुश्तंडों के लिए सुबह से लेकर मगरिब तक का वक्त है औला। बाद में अगर वो जाएंगे तो उनके लिए जायज है, लेकिन कराहत के साथ। उनके लिए अफजल ये है जो बहुत सेहतमंद लोग हैं कि वो सुबह सुबह चले जाएं फारिग होने। वो लोग जो बूढ़े हैं, जिनके साथ बच्चे हैं, जिनके साथ खवातीन हैं, जो बीमार हैं, वो मगरिब के बाद जाएं। और दूसरी अहम बात ये मैं कह रहा हूं कि ऐसा हरगिज न कीजिए, ओ यार मेरी तबीयत ठीक नहीं, मेरी वलन तू मार के आ जा, ये जायज नहीं है। जब तक कि इंसान इस कदर बीमार ना हो कि वो हाथ से कंकरी फेंकने के भी लायक ना हो, बिल्कुल इस पे गिशी की तारीफ, ये कोमा की हालत में हो या गिशी की हालत में हो, या उसके होश हवास दुरुस्त ना हो, या ऐसी हालत हो कि उसके बाहर निकलने से उसकी जान को खतरा हो, उस वक्त तक ये तौकील का काम कि मैं तुम्हें वकील बनाता हूं तो मेरी तरफ से कंकरियां मार के आ जाओ, ये वहां जाहिल मुअल्लिमों ने ये बात फैलाई हुई है, ऐसा जायज नहीं है। कंकरियां खुद मारनी होंगी, और बीमार हैं तो मगरिब के बाद चले जाएं, आधी रात के बाद चले जाएं, वहां कोई रश नहीं होता। रात के 11-12 बजे वहां कुल 15-20 आदमी कंकरियां मार रहे होते, कोई रश नहीं होता उस वक्त। कंकरियां मारने का असल वक्त सुबह से लेकर दूसरे दिन सुबह की अजान तक का है, इस दौरान आप कंकरियां मार सकते हैं। खवातीन के लिए मकरूह है कि वो मर्दों में जा घुसें और दिन के वक्त कंकरियां मारें, बल्कि इन हालात में तो मैं कहूंगा नाजायज है। खवातीन मगरिब के बाद जाएं, और खवातीन भी किसी को वकील न बनाएं, या वहां पे एक आम रुख्सत दे दी जाती है मौली साहिबान की तरफ से, बिल्कुल इजाजत नहीं है, खुद जाना चाहिए, खातून को भी, बच्चों को भी, सबको खुद जाके कंकरी मारनी चाहिए। और ये कंकरी मारनी क्या है, ये बराअत का ऐलान है कि अब तक तूने मेरी जिंदगी में दाखिल होके मुझे अल्लाह से दूर किए रखा, मैं तुझे कंकरी मार के अपने आप से अलहदा करता हूं, तुझसे अलहदा होता हूं। यह एक बरात का ऐलान है, यह कंकरी उसको लगती नहीं है, वाजिश के जूते मारते हैं और इस दौर से जूते मारते हैं कि वो उसको लगने की बजाय सामने वाले आदमी हाजी साहब के मुंह पे जाके लगता है। जहालत की बात है, बेहूदगी की हरकतें हैं। बाज लोग बड़े बड़े पत्थर मारते हैं, उन्हें पता तो लग गया यार कुछ इधर हल्की पहनी, कहते छोटी कंकरी से क्या होता है, इतने मोटे मोटे उठा के पत्थर मारते हैं, वो पत्थर पे लगता है, वो जोर से पड़ता है, वो कंकरियां लोगों की आंखों में जाती हैं, तो लोगों को ईजा ना पहुंचाए। छोटी कंकरी ज्यादा से ज्यादा बड़ी बेर के दाने के बराबर, इससे ज्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, और यूं भी नहीं पकड़ के यूं मारना, यूं दो उंगलियों से यूं पकड़ना है और यूं मारना है। और ये शैतान से बरात का ऐलान कि मैं तुझसे बरी हो रहा हूं, अब आइंदा तेरा मेरा कोई वास्ता नहीं, ये बरात का ऐलान है। और उन्हीं की याद है
जिनको शैतान ने बहकाया था कुर्बानी के लम्हे, और उन्होंने बड़ा ऐलान किया कि जाओ दफा हो जाओ, तुमसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम, सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम। ये एक अहम बात है कि वकालत नहीं करनी है इसमें जब तक कि कोई अहम मजबूरी ना हो, और अपने वक्त पे कंकरी मारनी है, शाम के बाद जाए। और अजीजाने गरामी, कुर्बानी इस जज्बे से कहे अल्लाह तूने बकरे को दुम्बे को ज़िबह करने का हुक्म दिया है, ये तेरी मेहरबानी है, तूने हमारी जान अगर तलब की होती तो हम हाजिर थे। और उसी की याद है, उस शख्स के अमल की याद है जिसने अपनी आप को कुर्बानी के लिए पेश कर दिया था। हजरत इब्राहिम ने तो यही कहा था ना कि इन्नी अराक फिल मनामी अन्नी अज़बहुक फंजुर माज़ा तरा, बेटे मैंने देखा है ख्वाब में कि मैं तुझे ज़िबह कर रहा हूं, रगौर करके बता तेरी क्या राय है इस सिलसिले में। तो बेटे ने यही कहा कि या अबतिफाल मातु उमर सताजिदनी इंशा अल्लाह मिन अस्साबिरीन, अब्बा जान आपको जो हुक्म हुआ है, कह सकता था कि अबू ख्वाब की बातों पे आप मेरी जान लेने को तुले हुए हैं, क्या मुसीबत है, कहा जा सकता था। ख्वाब ही तो देखा है, आपके पास कौन से हज़रत जिब्रील अमीन आ गए हैं, क्या आपने अल्लाह की आवाज तो नहीं सुनी है। लेकिन बेटा समझदार था, लगता यूं है कि उसको भी बहाने चाहिए थे जान देने के। वो ख्वाब पे भी जान देने को तैयार हो गया कि अब्बा जान ने ख्वाब देखा है तो अब्बा जान अल्लाह के रसूल हैं, झूठे ख्वाब तो नहीं देखा करते। लेकिन वो बहाने तो बना सकता था कि अब्बा जान अल्लाह ताला से जरा पूछ के तो देखिए कि अल्लाह ताला ने संजीदगी से आपसे कहा ही है, ऐसे ही कोई ख्वाब ख्याल की बात है, कोई रात आपने ज्यादा खाना खा लिया हो, बदहजमी हो गई हो, ऐसे गलत गलत ख्वाब देख रहे हो आप, कहा जा सकता है कि रात आपने चने की दाल खाई थी ना अब्बा जान, इसीलिए आपने मुझे यूं देख लिया, कहा जा सकता था। लेकिन लगता यूं है कि हजरत इस्माइल को बहाने चाहिए थे पहले से जान देने के, लेता है मेरी जान तो मैं सरबदस्त हूं, है यार मैं तो कुश्ता रोजे अलस्त हूं। वो लगता है कि उसको पहले से यही शौक था कि कोई मौका तो मिले। कहते बजान ये ख्वाब वाब नहीं है, ये अल्लाह का हुक्म है। ये बेटे साहब कह रहे हैं या अबतिफअल मा तुमर, अब्बा जान आपको अम्र हो गया है, हुक्म हो गया है अल्लाह की तरफ से, नबी का ख्वाब की मामूली चीज नहीं होती है, और आप कीजिए तसल्ली से इत्मीनान से कीजिए। सताजिदुनी इंशा अल्लाह मिन साबिरीन, और अल्लाह ने चाहा। देखिए इसमें भी उसने अपने पाटे खां बनने की कोशिश नहीं की, इसमें भी उसने कहा इंशा अल्लाह, अल्लाह ने अगर चाहा तो आप देखेंगे कि मैं साबिर हूं, मैं उफ तक नहीं करूंगा। तो अपने आप को पेश कर दिया, अपनी जान पेश की, अपना गला पेश किया। उस वाकये की हम एक याद मनाते हैं कि अल्लाह ये तेरा करम है कि तूने हमसे ये दुम्बे की कुर्बानी मांग ली, अगर तू हमारी जान मांगेगा तो सताजिदुनी इंशा अल्लाह मिन अस्साबिरीन, इंशा अल्लाह तू देखेगा कि मैं भी साबिरों में से हूं। और कुर्बानी करते हुए मैं समझता हूं ये आयात पढ़नी चाहिए कि सताजिदुनी इंशा अल्लाह मिन अस्साबिरीन। अजीजाने ग्रामी, कुर्बानी के बाद आप एहराम खोल सकते हैं, पहले कंकरियां मारी जाती हैं, उसके बाद कुर्बानी होती है, फिर आप एहराम खोल लेते हैं। कंकरियां तीन रातों में मारी जाती हैं, आपके इल्म में है ये सब बात, आप किताबों में पढ़ लेंगे, लेकिन मैं वो बातें आपको हज से मुतालिक बता रहा हूं जो आम तौर पे किताबों में नहीं लिखी जाती और नुकसान हो जाता। बाज लोगों को कोई वाजिब
रह जाता है या कोई वाजिब छूट जाता है। अब ये आप लोगों का काम है कि हज पर जाने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ये हज के अरकान हैं, और वो तीन हैं, मैंने बुनियादी आपको बता दिए, एहराम, मकाम क्याम अरफा और तवाफ ज्यारत, जो अभी मैं अर्ज करूंगा। कुछ हज के फराइज हैं, कुछ हज के वाजिबात हैं, फराइज भी पूरा करने पड़ते हैं, वाजिबात रह जाएं तो वाजिब को भी पूरा करना पड़ता है, साथ एक जुर्माना भी देना पड़ता है। वहां मौलवी कहेगा दम वाजिब, भाई ये खून तुम पे वाजिब हो गया, एक और कुर्बानी करो, वो एक और दुम्बा जिबा करना पड़ जाएगा, इसलिए एहतियात से चले, वहां कुर्बानी के जानवर बड़े महंगे होते हैं, इसलिए आसानी से वाजिब को न छोड़ें। और ये भी मैं बता दूं कि जो दम वाजिब हो जाए उसमें से खुद भी नहीं खा सकते, वो सारा ही खैरात करना पड़ता है। तो अजीजाने गरामी, ये हज के, हां उसके बाद ये है कि तवाफ ज्यारत है, और तवाफ ज्यारत आप 12 जिलहज की शाम तक कर सकते हैं। यहां फिर मैं आपको एक नसीहत करूंगा जो किताबों में लिखी हुई नहीं है, कोशिश करें कि तवाफ ज्यारत दिन की बजाय रात को करें और तहज्जुद के वक्त करें, 12 एक बजे, उस वक्त रश कम होता है, गर्मी कम होती है। दिन के वक्त रश भी ज्यादा होता है, गर्मी भी ज्यादा होती है, और फिर आमतौर पर लोग बेहोश हो जाते हैं, ऐसा ना करें। तवाफ ज्यारत के बाद, इसे तवाफ इफादा भी कहते हैं, 2 रकातें सलामी की आप पढ़ते हैं, और उसके बाद सही है, यह वाजिब है, और सही 7 मरतबे की जाती है, 7 चक्कर लगाए जाते हैं। और बाजू लोग समझते हैं कि 7 चक्कर ये हैं कि तवाफ से मीना और मीना से तवाफ, मीना से सफा से मीना और मीना सफा से मरवा, और मरवा से सफा आए तो एक चक्कर हुआ, और यूं 14 चक्कर काट के आ जाते हैं। ऐसा नहीं, सफा से मरवा गए एक, मरवा से वापस सफा में आए दूसरा चक्कर, फिर सफा से मरवा गए तीसरा चक्कर, यूं 7 चक्कर करते हैं सही के। और ये याद है उस बीबी के अमल की, सैयदा हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिसने अपने बेटे इस्माइल की जान बचाने के लिए पानी की, आबादी की, खुराक की तलाश में इधर से उधर और उधर से उधर भाग दौड़ बेचारी करती रही, और इधर सैयदना इस्माइल के पांव से ही अल्लाह ताला पानी का चश्मा जारी कर दिया, जिसे आप आबे जमजम कहते हैं। तो ये उस माई की भाग दौड़ की एक याद है, अल्लाह को उसका भागना दौड़ना, उसकी परेशानी इतनी प्यारी लगी कि अल्लाह ताला ने उसको तमाम अंबिया के लिए एक वाजिब करार दे दिया, तमाम लोगों के लिए, हज करने वालों के लिए, उमरा करने वालों के लिए वाजिब करार दे दिया। अजीजाने गरामी, इसके बाद तवाफ विदा है, और कोशिश करें कि तवाफ विदा मक्का मुकर्रमा में आपके क्याम का आखिरी अमल हो, और हज से फारिग होके या हज से पहले आप मदीना मुनव्वरा में आते हैं। बात यह है, हुजूर ने फरमाया मंजारा कब्री वजबत लहू शफाती, जिसने मेरी कब्र की जियारत की उसके लिए शफात, मेरी शफात वाजिब हो गई। अजीजाने गरामी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पे हाजिर होना बहुत सआदत की बात है। हिस्न हसीन लिखने वाले इमाम, क्या नाम है, इमाम जजरी रहमतुल्लाह अलैह ने मकामात कबूलियत लिखे हैं कि जहां जहां इंसान की दुआ कबूल होती है, उसने कोई 15 मकामात लिखे हैं, वो सारे मैंने अपनी किताब खुतबात हरम में दर्ज कर दी है दुआ की हकीकत के बाब में। आखिर में जब वो आता है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
कब्र पे तो वहां यूं लिखता है कि अगर यहां दवा कबूल नहीं हुई तो फिर कहां होगी। तो ये कबूलियत के अहम तरीन मकामात में से है, और वहां पे हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलात भी अर्ज करते हैं, सलाम भी अर्ज करते हैं। और अबू दाऊद की हदीस है कि मा मिन अहदिन युसल्लिमु अलैया हत्ता यरुद्दुल्लाह अलैया रूही फअरुद्दु अलैहि सलाम, कोई शख्स भी मुझ पे मेरी कब्र पे आके सलाम कहता है तो अल्लाह ताला मेरी रूह मेरे जिस्म में लौटा देते हैं और मैं उसके सलाम का उसको जवाब देता हूं। तो वहां से हमें एक उम्मीद पैदा होती है। मैं समझता हूं कि अगर हम वहां जाएं और अस्सलाम वालेका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहें और जवाब में हमें यूं कह दिया जाए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबे कह दें वालेक सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, मैं समझता हूं हुजूर का ये एक जुमला मेरी जिंदगी भर के आमाल को संवारने के लिए काफी है। इसलिए मेरी नजर में ज़ियारत मदीना हज के तमाम आमाल में बहुत ज्यादा अहमियत रखता है, इसको मामूली नहीं समझना चाहिए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।